की सब्ज़ी बनाने के लिए गरम तेल में जीरा डालेंगे, प्याज लहसुन हरी मिर्च डाल के उसे भूनेंगे। अब थोड़े इसमें मसाले डालेंगे, हल्दी धनिया मिर्च और नमक। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें। इसको इसमें लौकी डालने के बाद, इस मसाले में लौकी डालने के बाद और इसमें चला के सेक गलाएंगे। अब जब ये सब्ज़ी गल जाएगी तो इसमें जो एक्स्ट्रा पानी होगा उसे चलाते हुए जला देंगे और इसके बाद हमारी सब्ज़ी रेडी हो जाएगी। सब्ज़ी खाने के लिए रेडी है।